एवरीवन, मेरा और एक ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो आज हम आप लोग को दिखाएगा पुसराम का व्यू और पुसराम का नदी बहुत ही सुंदर है। तो अभी मौसम खुलने से हम लोग सोच रहा है कि हवा कैंप जाएगा बोल के। मौसम का हिसाब से मौसम खुलेगा तो जाएगा, नहीं खुलने से क्या करेगा, आधा में आ जाएगा हम लोग अभी। तो नहीं जाने से पहले आप लोग थोड़ा यहाँ का नदी का नज़ारा देख लो होगा, व्यू। चलिए दिखाता हूँ आप लोग को। All the times that you rain on my parade, नदी and all the clubs और ये you ब्रिज get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness और ये sake. काला मिस्टर You बाइंसो think थाला I'm है। crying on my own, well I देखिए कितना am. सुंदर नज़ारा है यहाँ में। And I didn't आप wanna लोग आ write a सकते हैं यहाँ पे song, घूमने के लिए, बहुत 'cause I सुंदर है। didn't want और इसका anyone ऊपर ये पहाड़ thinking का I ऊपर जो still मतलब care मंदिर or होता है, और don't. वो वाला But जगह you still बड़ा वाला hit पत्थर my का सामने मतलब phone आदमी लोग up. आते हैं, आसाम का आदमी And जब आते baby, हैं तो I've वहाँ been पे नहाते moving हैं। on, and I think it बहुत ही should be सुंदर है। something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama तो don't चलिए गाइस, अभी like you निकलते हैं। and she likes तो आप लोग को यहाँ का everyone. नज़ारा दिखा लिया और And अभी I चलते never हैं like to admit that I हवा was कैंप की ओर। wrong. हवा And कैंप की I've ओर been जाएगा अभी so हम caught up लोग। in चलिए my निकलते हैं, job, मेरा दोस्त है didn't see बाइंसो what's थाला है। going on. वहाँ से तो आप लोग का वहाँ का व्यू मतलब दिखाएगा सोचा था कुछ, पर क्या करेगा ना, पूरा यहाँ से बारिश मतलब हाफ आधा से हम बोला है ना आप लोग को बारिश दे भी सकते हैं बोल के, तो जो है ना पूरा बारिश देते हैं, पूरा भीग गया सब। मेरा दोस्त भी देखो पूरा ये भी भीग गया पूरा ख़राब से। और ऐसे आज पूरा फोगी फोगी है, लेकिन आप लोग को ना मज़ा दिखाई नहीं देगा होगा देखने के लिए, लेकिन देखने में बहुत सुंदर ठंडा है यहाँ से। तो अगर धूप देने से हम आप लोग को बहुत जाने का प्लानिंग था, लेकिन नहीं जा पाएगा। आप लोग को हम नेक्स्ट टाइम दिखा देगा नेक्स्ट टाइम अभी हम लोग बस जाएगा, क्योंकि बारिश मौसम पूरा ख़राब हो चुका है। देखिए पूरा फोगी फोगी है। अभी हम लोग जाएगा सोच रहे हैं, बस ये दोस्त भी बोल रहे जाएगा। सोचा था कुछ अलग प्लानिंग करके, लेकिन कुछ और ही हो गया। तो चलिए गैस अभी चलते, आप लोग को थोड़ा रास्ता दिखा देगा, चलते चलते हम लोग भी जाएगा वापस, अभी फ़ायदा नहीं है। तो अभी निकलते हैं हम लोग। ठंडा लग रहा है ख़राब से यार। तो चलिए अभी हम लोग जा रहे हैं, चलो। Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. That's how it is, that's how it goes, far from the others. ना बारिश दे रहे थे, पूरा बारिश से बारिश, पूरा बारिश से जा रहा है। बल्कि कुछ नहीं होना है गाइस, टीपी रोड से मतलब आ रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा रास्ता ब्लॉगिंग हुआ है, थोड़ा साफ कर रहे हैं हम लोग। तो अभी हम लोग को साइड मिल रहा है, तो हम लोग अभी निकलेगा, काम चल रहे हैं निकले मतलब आपस में रुक गया, और हमें यहाँ गाड़ी बैक करना पड़ रहा है वापस, क्योंकि यहाँ साइड के लिए जगह नहीं है। कुछ इस तरह से मतलब डिस्टर्ब हो रहा है। और ये देखिए गए मतलब रास्ता ब्लॉगिंग हो चुका है, और ये अभी एक गाड़ी आ रहा है वापस से। वापस, और ये हमारा बाइक बहुत ठंड लग रही है। चलो देखिए गाइस, बादल भी इतना मतलब कि ना फोगी फोगी पूरा। हवा कैंप तो नहीं दिखा पाया वहाँ का व्यू, कम से कम आप लोग ये तो देख लो। यहाँ मतलब यहाँ जाओ का रास्ता ऊपर मतलब टीबी रोड नहीं पहुँचने से पहले कुछ जगह है, देखो कितना सुंदर दिखाई दे रहा है गाइस, बहुत ही सुंदर दिखता है। लेकिन मतलब अभी भी बहुत सुंदर है, बीच में अचानक से बारिश आ गया। और नहीं तो आप लोग को हम मतलब ओ सुंदर। चलिए गाइस अभी निकलते हैं, और आधा आप लोग को हम दिखाएगा रास्ता तो जाएगा।
ब्रिज तक, कुसुमकुंड का ब्रिज पहुंच चुका है। वहाँ से पूरा बारिश दे रहा है, अभी घर जाएगा, यहाँ से निकलेगा गाइस। तो वीडियो को यहीं एंड करते हैं, और वीडियो ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो गाइस, क्योंकि आप लोग के लिए हम ऐसा वीडियो लाते रहेगा। और क्योंकि आज का मौसम बहुत ही ख़राब था, देखिए पूरा भीग चुका है, कपड़ा पूरा भीग गया, गीला हो गया, अभी ठंडा लग रहा है। तो गाइस चलते हैं अभी, आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट टाइम आप लोग के लिए हम अच्छा लगेगा, और सपोर्ट करते रहना।